स्वागत है आप सभी का अपडेट इंडिया में। मैं आपके साथ प्रिया बंसल। लगातार राजस्थान में मुद्दा है वो है कफ सिरप मामले पर, कफ सिरप का जिसकी वजह से काफी ज्यादा संख्या में बच्चों की मृत्यु हो गई है। और कल ही जो स्वास्थ्य मंत्री है गजेंद्र सिंह खेमसर, उसका भी बयान आया। उन्होंने कहा है कि जो कफ सिरप है उसकी वजह से मृत्यु नहीं हुई है, कारणवश उसके कुछ और बताया जा रहा है। उसी को लेकर कांग्रेस के मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास अब लगातार प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। हमारे साथ मंत्री जी भी है, मंत्री जी से बातचीत करेंगे कि किस तरीके से जो है पूरा प्रदर्शन चल रहा है और किस तरीके से पूरी बातचीत चल रही है। प्रदर्शन करें और लगातार जो बच्चों की मृत्यु हो रही है, बच्चों की डेथ हो रही है दवाई के नाम पर और भ्रष्टाचार। मैं पिछले 1.5 वर्ष से कह रहा हूँ कि दवाई में आप भ्रष्टाचार करो, भ्रष्टाचार बंद करो। नकली कंपनियों से आप दवाई खरीद रहे हो, कमीशन तो आप कमा लोगे बीजेपी वालों, लेकिन डॉक्टर कौन बचाएगा? गजेंद्र सिंह खेमसर ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि कफ सिरप की वजह से बच्चों की मृत्यु नहीं हुई है, ये पहले से बच्चे बीमार थे। इस तरीके का बयान आना, मुख्यमंत्री और चिकित्सा मंत्री और ज्यादा पाप कर रहे हैं, और इससे बड़ा पाप कुछ नहीं हो सकता कि मुख्यमंत्री और चिकित्सा मंत्री गलती छुपा रहे हैं दवाई कंपनियों से कितना पैसा लिया मुख्यमंत्री और मंत्री को बताना चाहिए, क्योंकि आप भ्रष्टाचार करके पहले तो आप बता रहे थे कि कंपनी जिम्मेदार और कहा कि ये ब्लैक लिस्टेड कंपनी, अब आप कह रहे हो कंपनी जिम्मेदार नहीं है, तो क्या फिर मुख्यमंत्री और मंत्री ने जाके दवाई बांटी है? बच नहीं सकते इस मामले। जिस तरीके से ये पूरा बयानबाजी सामने आया है और लगातार बयानबाजी सामने आ रही है, प्रताप सिंह खाचरियावास ने साफ कहा है कि इसमें अब जो है छोड़ा नहीं जाएगा, जितने भी लोग इसमें संलिप्त हैं उन सबको छोड़ा नहीं जाएगा। प्रदर्शन जो है वो होता हुआ नजर आ रहा है। तस्वीरों के माध्यम से आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि जो दवाई की कंपनी और साथ में प्रदर्शन जो है वो होता हुआ नजर आ रहा है। और सरकार को चेतावनी देना चाहती हूँ कि दवाई बनाने वाली कंपनियां और ये जो अधिकारी दो मानदंड पे काम कर रहे हैं। एक कंपनी 2 स्टैंडर्ड पे दवाइयां बना रही थी, डॉक्टर की पैकिंग अलग अलग है। सरकार को आज संज्ञान लेना चाहिए और क्लीन चिट देने को शर्म आनी चाहिए। बच्चों की हत्या हो रही है, लोग समझ नहीं पा रहे हैं, लेकिन सड़कों पे आके अब प्रदर्शन कर रहा है कांग्रेस और सरकार। मासूम लोगों की हत्या हो रही है, सरकार को संज्ञान लेना चाहिए। कांग्रेस पार्टी आज सब मिलकर सरकार की नीतियों के खिलाफ धरना प्रदर्शन कर रही है। मैं समझता हूँ मुख्यमंत्री जी और चिकित्सा मंत्री जी इस पर संज्ञान लेंगे और दोषी अधिकारियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे और जिन बच्चों की मौतें हुई है उनको उचित मुआवजा देंगे। इस सरकारी मशीनरी की लापरवाही की वजह से आज कई बच्चों की मौत हो गई, और ये मौत नहीं बच्चों की हत्या। अगर सरकारी दवाइयों के अंदर इस तरह से लापरवाही बरती गई तो सरकार से लोगों का विश्वास उठ जाएगा। और उनके प्रदेश अध्यक्ष कह रहे हैं कि कोई बीजेपी की सरकार फैक्ट्रियां थोड़ी है, बीजेपी के लोग थोड़ी दवाइयां बनाते हैं। बहुत बेहुदा उनका बयान है, उस बयान पे उसको माफी मांगनी चाहिए। का कहना है कि ये जो मृत्यु हुई है बच्चों की किसी और कारण की वजह से, कफ सिरप लेने की वजह से, इनकी इंक्वायरी करवा ले, दूध और पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन जिम्मेदारी से नहीं बच सकते, वो मंत्री है, माननीय मुख्यमंत्री जी को संज्ञान लेना चाहिए। ये भी हमारे साथ पुष्पेंद्र भारद्वाज सांगानेर से विधानसभा चुनाव लड़ा था कांग्रेस, लगातार किया जा रहा है जो है अब स्वास्थ्य विभाग के सामने खड़े हुए हैं। लगातार जो प्रदर्शन किया जा रहा है, कफ सिरप का जो मामला है अब राजस्थान में कहीं ना कहीं तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है और काफी ज्यादा संख्या में अब जो है बच्चों की मृत्यु होने के बाद जब गजेंद्र सिंह खेमसर का इस पर बयान आया तो काफी ज्यादा जो है सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं और काफी ज्यादा संख्या में जो लोग हैं यहाँ पर उपस्थित हैं। और अब मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास के नेतृत्व में यहाँ पर अमीन कागजी और पुष्पेंद्र भारद्वाज कई नेता जो है कांग्रेस के मौजूद हैं और लगातार प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं।